इस समय देश में झारखंड व महाराष्ट्र प्रदेश में भी विधानसभा के लिए आम चुनाव हो रहे हैं। यहाँ भी हमारी पार्टी अकेले ही अपने बलबूते पर ये चुनाव लड़ेगी। इससे पहले जिन राज्यों में चुनाव हुए, किस्म किस्म के प्रलोभन दिए थे अपने चुनावी घोषणा पत्र में, उसको ये लागू तो कर नहीं पा रहे हैं, क्योंकि कर्नाटक में काफ़ी कुछ गवर्नमेंट की पोजीशन ख़राब हो रही है, हिमाचल में भी हो रही है। हिमाचल में तो हालत ये ख़राब है, वहाँ पे इतनी ज़्यादा गवर्नमेंट की कि वहाँ के सरकारी कर्मचारियों को वो वेतन तक भी नहीं दे पा रहे हैं।